दो सबसे खतरनाक एनिमल फैक्ट्स। सबसे पहले, गोरिल्लास को पानी पसंद नहीं है क्योंकि पानी में वो भीग जाते हैं और उनको बहुत अनकंफर्टेबल फील होता है उनके बालों के कारण, इसीलिए तो वो पानी भी नहीं पीते। फिर जिंदा कैसे रहते हैं? क्योंकि गोरिल्लास के हाइड्रेशन नीड उन फलों से पूरे हो जाते हैं जो वो खाते हैं। नेक्स्ट, जब डायनासोर जिंदा थे तब एक दिन 24 घंटों का नहीं था। दरअसल मिलियंस ऑफ ईयर्स पहले 35 रोटेशन किया करता था, तब एक दिन 23 घंटों का हुआ करता था। फिर मून के ग्रेविटी के कारण 30 का रोटेशन स्लो हुआ और एक दिन 24 घंटों का बन गया।